हेलो गाइस, मैं हूं सुशांत कश्यप और आप देख रहे हैं मेरा ब्लॉग। और अभी हम आए हुए हैं उत्तराखंड के देहरादून में स्थित एक जगह है गुच्चू पानी, जो कि एक गुफानुमा एक स्थल है और काफ़ी अच्छा यहाँ पे नज़ारा है। देखिए, आप देख रहे हैं अभी मैं चल रहा हूँ गुफा के अंदर ही। पानी काफ़ी ठंडा है, सर्दियों का टाइम चल रहा है तो इसलिए यहाँ पर अभी थोड़ा कम आवाजाही है। बाकी गर्मियों में यहाँ पे बहुत आवाजाही होती है, बहुत पर्यटन लोग आते हैं यहाँ पे। आगे जाओ, आगे आगे ऊपर खड़े को फोटो ले रहा हूँ, ऊपर पानी लो। आगे बढ़िया आएगी फोटो, आगे ऊपर जाना, ऊपर जा करके।